ये देखिए जी, अगर मेरे फ्रिज की तरह आपका भी फ्रिज ख़राब हो चुका है तो आप इसको कैसे अच्छे रख सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये जो इसका काला है ना, ये नीचे गिरता रहता है, तो इसी वजह से हमें बहुत गंदा लगता है फ्रिज। ये नीचे वाला ऐसा दिखाती हूँ, नीचे इतना भी नहीं हुआ है पर फिर भी है, थोड़ा बहुत ही है। ये देखिए, अब मैं इसको दिखाऊंगी आप लोगों को इसको अच्छा कैसे रखें। ये देखिए जी, ये वेपर है जो मैंने इसकी बराबरी पर काट के रखा हुआ था, तो मैं आप लोगों को अब दिखा रही हूँ किस तरह। देखिए, बेहतर लग रहा है। और ये जो है इसके है, ठीक है। ये देखिए जी, आप देख सकते हैं इधर उधर हो जाता है उल्टा फुल्टा। ये जो प्लास्टिक है, ये मैं जो यहाँ बिछा रही हूँ, ये मुझे मेरी ननद ने दिया था। तो ये देखिए, नीचे की तरफ भी मैं रख लूँगी तो आप लोग देखना कितना अच्छा सा दिखाई दे रहा है। ये देखिए, ये देखिए, अब इसमें बिछाना है। ये देखिए जी, देखिए मैंने इसकी ही बराबरी का काट के रख दिया था ताकि जो है ना आप लोगों को दिखा पाऊँ कि आपका फ्रिज अगर इस तरह ख़राब हो चुका है तो दिखने में बिल्कुल गंदा सा दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हैं अब किस तरह लग रहा है। ये देखिए, नीचे से देखिए ख़राब दिखाई देगा, पर इस तरह तो अच्छा सा लग रहा है ना। पहले तो बिल्कुल ख़राब दिखाई दे रहा था। अब मैं आपको दिखाऊंगी फ्रिज का ऊपर का हिस्सा। ये देखिए जी, ये मैंने फ्रिज के ऊपर बिछा दिया है इसको। इससे बहुत अच्छा लगता है हमारा फ्रिज। और ये है जो मैं इसके ऊपर फूल रखती हूँ, इसकी शक्ल इधर करती हूँ मछलियों की। ये देखिए जी, ये हमारी फ़िश दिखाई नहीं दे रही। ये देखिए, तो जी इसको मैंने यहाँ रखा और यहाँ पर जब मेरा शोर आता है तो सारा सामान इस फ्रिज के ऊपर फेंकता जाता है, तो इसकी वजह से मैंने उसके लिए ये टोकरी रखा है ताकि ये काम की चीज़ें इसकी ऐसा कुछ भी रखने को हो तो बस एक ही जगह हो। कभी उसको ढूंढना भी ना हो और हमें भी इधर उधर फैला हुआ कुछ सामान अच्छा नहीं लगता जी। तो ये देखिए, ये था हमारा फ्रिज, कितना अच्छा है। ये देखिए, मतलब ऐसे लग रहा है जैसे कि ये देखिए, इस तरह से तो ख़राब नहीं दिखाई देता। अगर आप इस तरह रखेंगे इसके ऊपर कोई पेपर बिछा कर तो इंशाअल्लाह आपका फ्रिज भी है बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद जो मेरा शोर सब्ज़ियाँ लेने गया है, मैं वो वाला फ्रिज आपको दिखाऊंगी कि हम सब्ज़ियाँ किस तरह रखते हैं फ्रेश करके, क्योंकि कभी लाइट नहीं होता, पानी नहीं होता, तो जब हम खाना बनाते हैं तो इसकी वजह से हमें परेशानी उठानी पड़ती है। तो जी ये देखिए, मेरा फ्रिज कितना अच्छा लग रहा है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। उम्मीद है आप सबको भी मेरा फ्रिज पसंद आया।